हेलो एवरीवन, ईडियम पर आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही झटपट से बनकर तैयार होने वाला एकदम कुरकुरा और क्रंची नाश्ता बनाएंगे। ये बनाने में जितना आसान है, इसका टेस्ट उतना ही क्रंची और टेस्टी आता है। एकदम मसालेदार होता है और जिसे आप किसी भी चटनी के साथ किसी भी समय बना सकते हो। बहुत आसान है, बहुत कम समय लगता है इसे बनाने में। तो इस रेसिपी को देखने के बाद आप तुरंत अपने किचन में जाइए और फटाफट से इसे बनाइए, ये बहुत अच्छे लगेंगे। तो चलिए पहले हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख देंगे मीडियम आंच पर। हमें मीडियम हॉट किया हुआ तेल चाहिए इन्हें फ्राई करने के लिए। और जब तक तेल गर्म हो रहा है हम फटाफट से मिक्सचर को बना लेते हैं स्नैक्स के लिए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 4 बॉइल किए हुए और ग्रेट किए हुए आलू लिए हैं। मैंने आलू का छिलका निकालकर उसे ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। आप इसे फाइन मैश भी कर सकते हो हाथों से या मैशर से। अब इसमें हम डालेंगे सबसे पहले एक छोटी साइज का चॉप किया हुआ प्याज। एकदम बारीक बारीक प्याज को कट किया है मैंने। साथ ही में 1 से 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च के टुकड़े। साथ ही में इसमें डाल दूंगी मैं ये थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। अब जल्दी से इसमें कुछ मसाले मिला लेंगे। तो सबसे पहले तो डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। स्पाइसी बनाने के लिए 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डाला है मैंने। इसे फ्लेवरफुल बनाने के लिए 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। साथ ही में 1 टीस्पून कच्चा जीरा डाल रही हूँ। आप रोस्टेड जीरा भी इसमें डाल सकते हो। अब हाथों को अच्छे से साफ कर लेंगे और अपने हाथों से इसे हम मिक्स करेंगे। और साथ ही में इसमें हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके चावल का आटा, जिससे कि ये एकदम क्रिस्पी और कुरकुरे बनेंगे और इन्हें अच्छी सी बाइंडिंग भी मिल जाएगी। तो चावल के आटे की कोई फिक्स अमाउंट नहीं है, जितनी इसमें जरूरत होगी उतनी हम इसमें मिला लेंगे। तो अच्छे से बिल्कुल एक सॉफ्ट डो की तरह ये तैयार हो जाना चाहिए। तो ये देखिए एकदम डो की तरह ये तैयार हो चुका है और लगभग 3/4 कप से थोड़ा सा ज्यादा, लगभग 1 टेबलस्पून ज्यादा इसमें मैंने चावल का आटा मिलाया है। तो ये कम या ज्यादा हो सकता है, बस एकदम सॉफ्ट डो की तरह ये इस तरह से तैयार हो जाना चाहिए। तो हाथों को पहले मैं एक बार साफ कर लूंगी। अब हम इन्हें स्नैक्स की शेप देंगे। तो किसी भी शेप में आप इन्हें बना सकते हो, छोटी या बड़ी साइज में। बहुत ही आसान है, एकदम सॉफ्ट डो की तरह ये बना है। तो इस तरह से पहले चपटा भी कर देंगे, क्योंकि मैं इसे एक पेड़े की शेप में बना रही हूँ। तो इस तरह से एक पेड़े की तरह मैंने इसे बना लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक प्लेट में चावल का आटा लिया है। ये मैं इसके ऊपर हल्का सा इस तरह से लगा लूंगी, कोट कर लूंगी, जिससे कि इसकी आउटर लेयर बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी हो जाएगी। ये देखिए। तो इसी तरह से हम फटाफट से कुछ स्नैक्स बना लेंगे चावल के आटे में लपेटकर। तो यहाँ अब तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है और मैंने यहाँ पर कुछ स्नैक्स भी बना लिए हैं। तो इन्हें हम एक एक करके इस गर्म तेल में डाल देंगे और अच्छे से इन्हें फ्राई होने देंगे। तो ये बात का भी आप ध्यान रखें कि एक साथ ज्यादा पीसेस नहीं डालने हैं, नहीं तो तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा और फिर ये बनाए हुए स्नैक्स टूट भी सकते हैं। तो पहले इसी तरह से फ्राई होने देंगे, अभी इन्हें बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे। जब आपको लगे कि ये थोड़े से फ्राई हो चुके हैं, तब इन्हें हम चम्मच की सहायता से पलट लेंगे और दोनों ही साइड से अच्छा सा कलर आ जाने तक और कुरकुरे हो जाने तक इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ी ही देर में आप देखोगे कि ये दोनों ही साइड से काफी अच्छे से कलर चेंज कर चुके होंगे और आपको चम्मच से चलाते हुए भी महसूस होगा कि ये काफी क्रिस्पी करारे हो चुके हैं। तो बस इन्हें इतना ही फ्राई करना है। इन्हें हम निकाल लेंगे किचन टिश्यू पर, ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल बाहर निकल जाए। और जितने भी हमारे स्नैक्स हैं हम इसी तरह से फ्राई करेंगे गरम तेल में। तो देख रहे हो ना आप, कितना आसान है इसे बनाना। तो फिर तैयारियां शुरू कर दीजिए। और ये तो मेरा फाइनल हो चुका है, तो अब मैं इन्हें निकाल लूंगी। तो ये लीजिए, हमारे गर्मा गर्म आलू चावल के स्नैक्स बनकर बिल्कुल तैयार है। एकदम कुरकुरे और बहुत ही टेस्टी बने हैं। ये देखिए, खाते समय ये बहुत ही क्रंची लगते हैं गर्मा गर्म। आप इसे चाय के साथ या किसी भी समय बना सकते हो। एकदम आसान है इसे बनाना। बस आप किचन में जाइए और फटाफट से इन स्नैक्स को बनाकर खाइए, सभी को खिलाइए, सभी को ये पसंद आएंगे। किसी भी चटनी के साथ ये एकदम परफेक्ट बैठेंगे। तो बनाइए, खाइए, सभी को खिलाइए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें इसे दूसरों के साथ। और अगर आप नए हो तो प्लीज हमारे चैनल ईडी अमिशस को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाएं और बेल आइकन पर भी हिट करना ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। टिल देन एंजॉय दिस कुरकुरे आलू चावल के स्नैक्स एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग ईडी अमिशस।